Dear students, today we will discuss a very important topic of science and technology, and the name of the topic is chemical reactions and equations. Today we will cover lecture number 4. Before watching this lecture, please refer lecture number 1, lecture number 2 and lecture number 3. Previous ke videos, lectures dekhna hai, aapko baar baar bataya ja raha hai. Please refer previous lectures, tabhi aapka isme link lagega. Aur ye jo chapter hai, ye ek bahut simple chapter hai. But isme chemical reactions rehne ke karan aur hamare concept chemical reaction ke bare mein weak hone ke karan ye hame samajhne mein takleef hoti hai. Isiliye maine aapke liye bahut easy notes banaya hai. Simple video mein bana raha hu, koshish kar raha hu ki aapke liye simple bane. Agar aapne ek bar dekh liya to aap ye kabhi bhulenge nahi aur aapko sab samajh mein aa jayega. Aur isiliye आपके मैक्सिमम फ्रेंड को बताना है, लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, हेडफोन का यूज़ करना है, टेक्स्टबुक का यूज़ करना है, नोट्स बनाएंगे और सीरियसली पढ़ेंगे, वीडियोस को सीरियसली देखेंगे, पूरे वीडियोस देखना है, कंप्लीट वीडियो देखना है. जब भी आप फ्री है, वॉच कंप्लीट वीडियो, यूज़ हेडफोन. सो टुडे वी विल डिस्कस अबाउट लेक्चर नंबर 4. Before watching lecture number 4, in lecture number 1, we have studied about changes, basic concept of chemical reaction and chemical equations, lecture number 1. In lecture number 2, we have studied about types of chemical reactions, okay, types, endothermic, exothermic ka difference, what is the difference, important question. In lecture number 3, we have studied again detail about exothermic and endothermic reaction ka detail aur dekha humne, double decomposition reaction ke bare mein dekha humne, aur sabse important, we have discussed about factors affecting rate of chemical reaction. Ye humne dekha tha lecture number 3 mein. In lecture number 4, we will discuss again a very important topic of science, and the name of the topic is oxidation and reduction. Many substances give reaction called oxidation and reduction. तो यहाँ पर बहुत confusion है, इसीलिए मैंने यहाँ पे difference लिखा है. पहले हम difference देखेंगे, oxidation और reduction के बीच में का difference मालूम होना confusing है. Gain of oxygen, loss of hydrogen, oxidation. Gain of hydrogen, loss of oxygen, loss of oxygen, reduction. Addition of oxygen, oxidation. Addition of hydrogen, reduction. Removal of hydrogen, oxidation. Removal of oxygen, reduction. तो आप ये याद रखेंगे, gain of oxygen, इधर gain of hydrogen, इधर लॉस ऑफ हाइड्रोजन, इधर लॉस ऑफ ऑक्सीजन. एग्जाम्पल लिख सकते, यहाँ पे गेन है ऑक्सीजन का, यहाँ पे हाइड्रोजन का गेन है. सो उसको पहचानने का ये तरीका रहेगा. और जिस रिएक्शन में ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन टेक्स प्लेस साइमल्टेनियसली, जिस रिएक्शन में ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों एक साथ होते हैं, सच टाइप ऑफ रिएक्शन इज कॉल्ड रिडॉक्स रिएक्शन. पेपर में आएगा, राइट शॉर्ट नोट ऑन रिडॉक्स रिएक्शन. तो ऐसा रिएक्शन जिसमें ऑक्सीडेशन, जिसमें रिडक्शन दोनों एक साथ होते हैं, ऐसे रिएक्शन को बोलते रिडॉक्स रिएक्शन. वेरी इंपॉर्टेंट, उसका एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिखा, BaSO4 प्लस 4C BaS 4CO. इसमें रिडक्शन भी है, इसमें ऑक्सीजन भी है, दोनों एक साथ है. सच टाइप ऑफ रिएक्शन इन साइंस इज कॉल्ड रेडॉक्स रिएक्शन, याद रखिए. नाउ अब हम देखेंगे फिर से एक बार ऑक्सीडेशन के बारे में. सो ऑक्सीडेशन ये लिखा है यहाँ पे, रिएक्टेंट कंबाइन विथ ऑक्सीजन, जिसमें जो रिएक्टेंट है, रिएक्टेंट हमेशा होंगे लेफ्ट हैंड साइड में, प्रोडक्ट होंगे राइट हैंड साइड में. तो रिएक्टेंट कंबाइन विथ ऑक्सीजन, ऑक्सीडेशन. और हाइड्रोजन इज रिमूव्ड फ्रॉम द रिएक्टेंट टू फॉर्म प्रोडक्ट, ऑक्सीडेशन रिएक्शन.
कंबाइन विथ ऑक्सीजन, जो रिएक्टेंट है इट कंबाइंस विथ ऑक्सीजन एंड रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन और लॉस ऑफ हाइड्रोजन टू फॉर्म द प्रोडक्ट, सच टाइप ऑफ रिएक्शन इज कॉल्ड ऑक्सीडेशन रिएक्शन. ऑक्सीडेशन मीन्स लूजिंग वन और मोर इलेक्ट्रॉन. दिस इज द न्यू डेफिनेशन ऑफ ऑक्सीडेशन, लूजिंग वन और मोर इलेक्ट्रॉन. ये जब हम एटम्स देखेंगे, एटम्स का स्ट्रक्चर्स देखेंगे, तो ये भी एक ऑक्सीडेशन का डेफिनेशन याद रख सकते हैं. बट इस चैप्टर के लिए आपको ऑक्सीडेशन में ये पॉइंट्स याद रखना है, रिडक्शन में ये पॉइंट याद रखना है. ये एक एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए है. ऑक्सीडेशन मीन्स लूजिंग वन और मोर इलेक्ट्रॉन. दिस इज द एक्स्ट्रा डेफिनेशन. अगेन वन एक्स्ट्रा डेफिनेशन इज देयर. व्हेन पॉजिटिव चार्ज इंक्रीजेस. नाउ पॉजिटिव इंक्रीजेस मतलब निगेटिव डिक्रीजेस ऑक्सीडेशन. व्हेन पॉजिटिव चार्ज डिक्रीजेस, निगेटिव चार्ज इंक्रीजेस, रिडक्शन. कंफ्यूजन अगेन. एग्जाम्पल आप ऊपर में देखेंगे, अगर Fe का ऑक्सीडेशन हुआ तो FeO बनता है. FeO का ऑक्सीडेशन बना तो Fe2O3 बनता है. Fe2O3 का रिडक्शन हुआ तो FeO होता है. FeO का रिडक्शन हुआ तो Fe बनता है. तो ये है, इसमें पूरा डिटेल दिया है ऑक्सीडेशन और रिडक्शन के बारे में. सो दिस इज ऑल्सो एक्स्ट्रा डेफिनेशन ऑफ ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन, एक्स्ट्रा डिटेल. बट फॉर स्टैंडर्ड 10th कन्फ्यूजिंग टॉपिक है. आपको कॉन्सेंट्रेट इन दो पॉइंट्स के ऊपर करना है. किसी ने पूछा रिडक्शन रिएक्शन तो बताना जिसमें ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों एक साथ होते हैं. सच टाइप ऑफ केमिकल रिएक्शन इज कॉल्ड रिडॉक्स रिएक्शन. चलिए, रिडक्शन का मतलब द रिएक्टेंट गेन हाइड्रोजन. गेन हाइड्रोजन इसमें कंबाइन ऑक्सीजन, गेन हाइड्रोजन और द रिएक्टेंट रिएक्शन इन विच रिएक्टेंट लूजेस ऑक्सीजन. गेन हाइड्रोजन और लूजेस ऑक्सीजन. गेन हाइड्रोजन लॉस ऑफ ऑक्सीजन, गेन ऑफ ऑक्सीजन लॉस ऑफ हाइड्रोजन. ऐसे रिएक्शन को बोलते रिडक्शन रिएक्शन. उसका एग्जांपल दिया CuO प्लस H2 Cu प्लस H2O. सो दिस इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो फॉर यू इन विच वी हैव डिस्कस ऑक्सीडेशन रिडक्शन. पेपर के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. रिडॉक्स रिएक्शन के ऊपर शॉर्ट नोट, एक्स्ट्रा डेफिनेशन ऑफ ऑक्सीडेशन, एक्स्ट्रा नॉलेज फॉर ऑफ और एक्स्ट्रा डिटेल अबाउट ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन इन टर्म्स ऑफ चार्जेस, पॉजिटिव चार्ज निगेटिव चार्ज. बट इन टर्म्स ऑफ आपको याद रखना है इलेक्ट्रॉन. दिस इज द न्यू डेफिनेशन ऑफ ऑक्सीडेशन. सो दिस इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो. इसको देखेंगे, नोट्स बनाएंगे, टेक्स्ट बुक को रेफर करेंगे, फ्रेंड्स से डिस्कस करेंगे और सभी वीडियोस को आपको फ्रेंड्स को बताना है, शेयर करना है, लाइक करना है, बटन को प्रेस करेंगे और सीरियसली पढ़कर अच्छे मार्क्स लेंगे. और जो डिटेल्स मैं बता रहा हूँ आपके फ्रेंड के साथ डिस्कस करके टीचर को और फ्रेंड्स को इम्प्रेस करेंगे. थैंक यू.